आपकी प्लांट्स में ऐसे वाइट वाइट कुछ दिख रही है तो आप अलर्ट हो जाइए, ये आपकी प्लांट को ख़त्म कर सकती है। ये हम सब जानती हूँ कि मिलीबाग है और मिलीबाग के अटैक से आपका प्लांट ख़त्म हो सकती है। तो इसका उपाय क्या है, आप वीक में 2 दिन जैसे कि कोई डिटर्जेंट या कोई डिश वॉशेस जो है वो पानी के साथ मिक्स करके और स्प्रे करना है। उससे ये बहुत जल्दी चले जाएंगे और बहुत क्विक में आप अगर 2 दिन ऐसे करेंगे तो ये सारे मिलीबग चले जाएंगे। और आपने जो कट किया वो सारे कटिंग्स को गार्डन के बाहर फेंको, नहीं तो ये फ्लाइंग